एवरीवन, वेलकम टू स्पाइकलू डेटा रिकवरी। स्पाइकलू डेटा रिकवरी में सीगेट 1 TB ड्राइव रिसीव हुआ है। कस्टमर का प्रॉब्लम ये था कि ड्राइव में क्लिकिंग नॉइज आ रहा है, तो कस्टमर ने स्पाइकलू डेटा रिकवरी को विजिट किया। हमने कस्टमर के ड्राइव को डायग्नोज किया, इसमें फिजिकल डैमेज था। फिर हमने ड्राइव को क्लीन रूम लैब में ओपन किया। विदाउट क्लीन रूम लैब के अगर आप ड्राइव को ओपन करेंगे तो आपका डेटा लॉस हो सकता है। फिर मैं ड्राइव में स्पेशल टूल लगा के हेड को रिलीज किया। रिलीज करके चेक किया तो टोटली हेड डैमेज हो गए थे। ये हेड से रिकवरी करना पॉसिबल नहीं था। फिर हम लोग ने सेम डोनर से हेड को रिप्लेस किया। रिप्लेस करने के बाद हमने ड्राइव को रिकवरी टूल पर लगाया और कस्टमर का डेटा रिकवर कर लिया है। अगर आप लोगों के पास प्रॉब्लम है, क्लिकिंग आ रहा है, डिटेक्शन नहीं है या डेटा शो नहीं हो रहा है, तो आप लोग स्पाइकलू डेटा रिकवरी को विजिट करिए। ये देखिए कस्टमर का डेटा भी शो रहा है। हम लोग आपका डेटा सेव कर सकते हैं। थैंक यू।